अस्सलामुअलैकुम गाइस, मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ लियाकत बलोच ऑटो से। तो मेरे पास गाड़ी आई हुई है टोयोटा विट्स। इसके अंदर मसला ये है कि गाड़ी की इंजन चेक की लेट आ रही है, दूसरी एक सिलेंडर इसका काम नहीं कर रहा। मसला ये है कि देखें, ये वाला सिलेंडर है नंबर 2। स्कैनर लगाया हम लोगों ने तो स्कैनर में ये बताया 2 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। सबसे पहले हम लोगों ने किया क्या, 1 नंबर का कोयल निकाल के 2 में लगाया, 2 का 1 में लगाया। उसके बाद भी वही 2 का ही कोड दे रहा था स्कैनर में। तो उसको चेक किया, ट्रेस किया फॉल्ट को, तो उसका फॉल्ट निकला है वायरिंग का। ठीक है, ये है ईसीओ कार्ड। ईसीओ कार्ड बेसिकली गाड़ी का होता है दिमाग। ठीक है, ये आपके जितने भी सेंसर्स हैं, कोयल है, आपकी थ्रोटल है, इन सबको जो है ना ऑपरेट कर रहा होता है, इन सबको चला रहा होता है। ठीक है, अब देखिए ईसीओ कार्ड अपनी जगह परफेक्ट काम कर रहा है क्योंकि इसमें आईसीस लगी हुई होती है। आईसी का काम ये होता है कि इनको पल्स देना। पल्स बेसिकली वो करंट होता है, बिल्कुल बारीक ही पल्स होता है। ठीक है, बिल्कुल बारीक करंट होता है। पल्स 2 नंबर में कभी आ रहा है, कभी नहीं आ रहा है, तो इसकी वायरिंग जो है ना यहाँ से कटी हुई है। तो उसकी वजह से आपका ईसीओ कार्ड भी प्रॉपर काम नहीं कर रहा है और कभी काम करता है इंजेक्टर, कभी काम छोड़ देता है, इंजेक्टर और कोयल दोनों। ठीक है, तो इन गाड़ियों में देखें, ये फाई कोई सी भी गाड़ी है, अगर आपका कोयल भी नहीं काम कर रहा होगा तो आपका कोट आएगा इंजेक्टर और कोयल दोनों का, क्योंकि एक दूसरे के साथ रिलेटेड है। आईसी इनकी एक ही है जो दोनों को एक साथ चलाती है, दोनों को पल्स देती है। ठीक है, तो वायरिंग का इशू है। देखिए, ये वाला वायर आ रहा है, ये पल्स का वायर है। ठीक है, ये पल्स की वायर है और इग्निशन की भी वायर इसी में है। और इसके अलावा अल्लाह आपका भला करे, कोयल में 4 तार हैं, पल्स इग्निशन ये इसमें आती है कोयल में है, और इंजेक्टर में 2, एक चाबी स्विच का करंट आता है, एक पल्स आता है कार्ड से। तो कार्ड से इस वक्त पल्स नहीं आ रहा है, तो भी इसकी वायरिंग का करते हैं बंदोबस्त, वायरिंग इसकी ठीक करते हैं। वायरिंग तार अगर कटी हुई है बीच में से तो तार जो है ना निकाल के इसकी रिप्लेस करते हैं, तार चेंज करते हैं। तार के बाद इंशाल्लाह ताला फिर गाड़ी चेक करते हैं। अभी इसका काम जारी और शारी है। ठीक है, तो आपके पास कभी भी कोई मैकेनिक भाई मेरी वीडियोस देख रहा है, इस तरह की गाड़ी है, सबसे पहले आपने घबराना नहीं है। ठीक है, देखें, आप काम से अगर घबराएंगे तो काम आप पे हैवी हो जाएगा। ठीक है, आपके पास जिस तरह का भी काम हो, आपने बिल्कुल नहीं घबराना है। कूल माइंड, सबसे पहले आपने अपने इस जो ब्रेन है, आपका दिमाग है ना, इसको माइंड को, इसको दिमाग को बिल्कुल कूल रखना है। कूल रखने के बाद उस फॉल्ट के बारे में सोचना है। ठीक है, आपने हर एक चीज को जो है ना, हर एक चीज को शक की निगाह से देखना है। आपने ईसीओ कार्ड को भी शक की निगाह से देखना है, आपने वायरिंग को भी देखना है, आपने कोयल को भी देखना है, फिर आप फाइनल राउंड पे पहुंचेंगे। अगर आप शुरू में ही घबरा जाएंगे तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। ठीक है, फिर उसके बाद आपने करना क्या है, सबसे पहले आपने स्टार्ट लेना है इस मसले मामलात के बारे में, मतलब सिलसिले में आपने स्टार्ट लेना है कोयल से। कोयल आपने चेक कर ली, कोयल के बाद फिर आपने इंजेक्टर चेक करना है। ये सारी चीजें ओके हैं, फिर आपने वायरिंग पे जानी है, इसकी पूरी प्रॉपर वायरिंग चेक करनी है। वायरिंग के बाद दी एंड आपका ईसीओ कार्ड होता है। ठीक है, क्योंकि देखें, एक पागल जो आदमी होता है उसका क्या होता है, उसका ब्रेन, उसका दिमाग काम नहीं कर रहा होता है, उसकी वजह से वो समझ नहीं पाता कि मैं क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा हूँ, उसके लिए अच्छा बुरा कुछ भी नहीं है। तो इस तरह गाड़ी का दिमाग जो है ना ईसीओ कार्ड है। तो जब ये काम नहीं कर रहा होता है तो गाड़ी का इंजन कुछ समझ नहीं पाता कि मैं, ईसीओ कार्ड भी कुछ समझ नहीं पाता कि मैं किसको करंट दूं, किसको पल्स दूं, वो गड़बड़ कर देता है। इसकी वजह से लाइट भी आती है, तो ये मामला आते हैं। ठीक है, सो अभी देखते हैं, खाना खाते हैं पहले, फिर उसके बाद इंशाल्लाह ताला इसका ये काम करते हैं। ठीक है।